Hello, my dear students. I hope you people are missing us at home, staying at home, missing school, missing the lectures, missing your subject political science. So regarding that only, I have brought a video for you people in which I'll be discussing the next chapter, the very next chapter. Before that, I would just make you remind that what was political science. Political science is a branch of knowledge that deals with the state and systems of government, scientific analysis of political activity and behavior. We have done two chapters before in the class, that is the Cold War era and the end of bipolarity. In Cold War era, we came to know that there are two poles of the world, two superpowers in the world, USA and USSR, and they both were fighting, having a fight without nuclear bombs or without any of the other things. That was known as Cold War. And when it comes to the bipolarity, that means if you remember, I told you in the class that at this time in this chapter we have studied that Soviet Union, that is USSR, got disintegrated in this, and the bipolar world, that means two polar, bi means two, two polar world ended and resulted into a single polar world, that is unipolar world, and that was only of USA. So the chapter that I'm going to discuss with you people today is the US hegemony in the world politics. US is very obvious for you people, that is United States, that we are talking about America. In the last two chapters also, we had a discussion on America and USSR. Next word is hegemony. What is hegemony? Control by one country, organization, etc. over other countries within a particular group that may be political, economic or military. Ek country ka control ya ek organization ka control dusri countries pe, ek group hone ke bawajood uska control dusri countries pe, aur wo control kisi bhi tarah ka ho sakta hai, political control bhi ho sakta hai, economy wise control bhi ho sakta hai aur military control bhi ho sakta hai. Hegemony ko aur tarah se, jaise main class mein एक बार पहले शायद इस चैप्टर को डिस्कस करने के लिए मैंने एक वर्ड बताया था, तो मैं हेगेमनी वर्ड डिस्कस करने के लिए मैंने बताया था कि हेगेमनी इज़ बेसिकली डोमिनेंस, या फिर हम कह देते हैं बोल बाला है किसी का, तो ये वही बोल बाला ही है. हेगेमनी को अथॉरिटी, लीडरशिप, कमांड, पावर, डोमिनेंस, इन सब वर्ड से भी जानते हैं. इफ़ आई टेल यू अबाउट द इंट्रोडक्शन ऑफ दिस चैप्टर, दैट एंड ऑफ कोल्ड वॉर लेफ्ट यूएसए विदाउट एनी सीरियस राइवल, अ न्यू वर्ल्ड emerged in which US was dominant. So this world became a unipolar world because after the end of Cold War era, USA was only left in power. वही बात है, USSR के disintegration के बाद, Cold War के बाद USSR का disintegration पढ़ा था हमने the end of bipolarity के अंदर, और हमने ये देखा कि अब जब USSR disintegrate हो गया तो only USA is left and there is no other serious rival of USA. एक नया वर्ल्ड इमर्ज किया जिसके अंदर यूएस वॉज डोमिनेंट, नो वन वॉज एज इक्वल टू यूएस, नो वन वॉज अ कंपटीटर ऑफ यूएस. सो दिस वर्ल्ड बिकेम अ यूनिपोलर वर्ल्ड. मैंने अभी बात की दैट दिस वर्ल्ड इज इटसेल्फ नोन एज यूनिपोलर वर्ल्ड. यूनी मीन्स वन. ओके, और बिकॉज आफ्टर द एंड ऑफ कोल्ड वॉर यूएसए वॉज ओनली लेफ्ट इन पावर, तो देर वॉज नो सीरियस राइवल फॉर यूएसए. अब इस चैप्टर के अंदर हमने सिर्फ यूएस की हेगेमनी को पढ़ना है कि किस तरह से यूएस ने ओवरऑल कंट्रोल जमाया अपना, और किस तरह से यूएस ने वर्ल्ड से डील किया, वर्ल्ड पॉलिटिक्स में क्या स्टेट रही यूएस की, उसके बारे में डिस्कस करेंगे. आई एम एक्सप्लेनिंग दिस चैप्टर विद अ वेरी डिटेल्ड यू नो डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस चैप्टर. यू मे नोट द पॉइंट्स फ्रॉम हेयर इटसेल्फ एंड यू कैन मेक द नोट्स. द चैप्टर विल बी प्रॉपरली क्लियर टू यू. न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के बारे में बात करती हूँ मैं. शॉक टू होल वर्ल्ड बिकॉज ऑफ कलैप्स ऑफ सोवियत यूनियन इन 1991. वी स्टार्टेड अबाउट द शॉक थेरेपी इन द क्लास. पूरे वर्ल्ड को शॉक मिला पहले जब सोशलिज्म से कैपिटलिज्म में कन्वर्ट हुआ सोवियत यूनियन, और उसके बाद जस्ट टाइम कलैप्स हुआ सोवियत यूनियन का 1991 में, कोई और डोमिनेंट पावर रहे ही नहीं गई, एंड द ओनली डोमिनेंट पावर वॉज यूएसए. इट्स हेगेमनी स्टार्टेड एट इंटरनेशनल लेवल, पूरे वर्ल्ड के लेवल पे इसकी हेगेमनी स्टार्ट हो चुकी थी.
इस चैप्टर के अंदर कुछ बेसिक वॉर्स के बारे में और कुछ ऑपरेशंस के बारे में बात करेंगे और तब हम यूएस की हेगेमनी एक्सप्लेन कर पाएंगे कि यूएस ने हेगेमनी किस तरह से एस्टेब्लिश की अपनी। फर्स्ट गल्फ वॉर के बारे में बात करूँ अगर मैं, तो अगस्त 1990 में इराक ने क्या किया, कुवैत को अटैक भी किया और साथ में एनेक्स भी किया। पूरे वर्ल्ड ने, होल इंटरनेशनल कम्युनिटी ने अपील किया इराक से कि कुवैत को क्या कर दो, लिबरेट कर दो, छोड़ दो। दिस इज़ नॉट गुड, एनेक्सेशन इज़ नॉट गुड, ये इंपीरियलिस्टिक टेक्निक्स अपनाने की ज़रूरत नहीं है। बट इराक ने किसी की बात नहीं मानी, इसलिए यूएस ने एक इनिशिएटिव लिया कुवैत को हेल्प करने के लिए। कुछ और कंट्रीज़ का नाम भी आया बीच में और कुछ कंट्रीज़ और यूएस जिसका लीडर था, इन लोगों ने मिलकर एक ऑर्डर बनाया और जिसको बोला गया न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। कोलिशन ऑफ 34 कंट्रीज, कितनी कंट्रीज मिली साथ में, 34 कंट्रीज मिली, जिसका हेड कौन था, यूएसए था। और लगभग इन 34 कंट्रीज ने 660,000 ट्रूपर्स भेजे जिन्होंने फर्दर इराक को इन्वेड किया, इराक पे अटैक किया और इराक को इन्वेड किया। और ऑल दिस वॉज नोन एज द फर्स्ट गल्फ वॉर, इसको बोला गया फर्स्ट गल्फ वॉर। ये हुआ किस टाइम पर, जब यूएस का प्रेसिडेंट कौन था, जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश। ध्यान रहे, व्हाट इज जॉर्ज एच डब्ल्यू, जॉर्ज हर्बर्ट वॉकर बुश। स्टूडेंट्स प्लीज एक चीज ध्यान रहे कि मैंने जिस तरह से पेज नंबर्स भी लिखे हुए हैं हर पेज पे, तो आपको कंटिन्यू करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी फिर राइटिंग द सेम नोट्स एज इट इज। फर्स्ट गल्फ वॉर को कुछ और नेम्स भी दिए गए जो हमारे वन मार्क क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। कंप्यूटर वॉर नाम बोला गया इसको, स्मार्ट बॉम्ब्स यूज़ किए क्योंकि यूएस ने, तो इसलिए कंप्यूटर वॉर बोला गया। और दूसरा इसको वीडियो गेम्स वॉर बोला गया। वीडियो गेम्स वॉर बोलने का इसको एक रीज़न था, दूसरी कंट्रीज़ ने क्या किया, देखा कि किस तरह से इराक, किस तरह से यूएस इराक के ऊपर मिसाइल्स वगैरह और बॉम्ब्स वगैरह फेंक रहा था, जिससे इराक बिल्कुल इस तरह से ख़त्म होता नजर आ रहा था जैसे वीडियो गेम में बॉम्ब के अटैक से रिजल्ट होता है, तो इसलिए इसको वीडियो गेम्स वॉर भी बोला गया है। और अब नोट करने वाली बात यहाँ पर क्या है कि फर्स्ट गल्फ वॉर जीतने के बावजूद भी जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश ने प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस दोबारा जीत नहीं पाए। ही लॉस्ट प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस इन 1992 टू मिस्टर बिल क्लिंटन, जो डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते थे। और बिल क्लिंटन दोबारा एक बार 1992 में प्रेसिडेंट बने और दोबारा 1996 में भी ही बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए। अगर अब मैं बात करूँ यूएस हेगेमनी क्लिंटन ईयर्स के अंदर, तो यूएस हेगेमनी में दो एक्शंस लिए बेसिकली यूएस ने। एक एक्शन को नाम दिया गया एक्शंस अगेंस्ट यूगोस्लाविया, दूसरा ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच। एक्शंस अगेंस्ट यूगोस्लाविया के अंदर मैं बात करूँ, तो 1999 में मिलिट्री एक्शन लिया गया अगेंस्ट यूगोस्लाविया। क्या था, जो यूगोस्लाविया एरिया, यूगोस्लाविया के अंदर कोसोवा एरिया के अंदर जो प्रोविंस थी यूगोस्लाविया की, वहाँ पे अल्बेनियन जो पॉपुलेशन थी उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, किसकी वजह से, मिलिट्री फोर्सेस की वजह से बहुत परेशान किया जा रहा था। तो यूएस ने, हमें याद है फर्स्ट चैप्टर के हम अंदर हमने बात की थी नाटो की, नॉर्थ एशियन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की, यूएस उसको लीड कर रहा था। यूएस ने क्या किया, बॉम्बार्डिंग की वहाँ पर और वहाँ पर जीत गया। और जो जो ये यूगोस्लाविया के अंदर जो अल्बेनियन पॉपुलेशन जिनको जो प्रॉब्लम आ रही थी उसको सॉर्ट आउट करवा दिया। और नेक्स्ट टॉपिक है, दैट इज़ ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच। 1998 में एक टेररिस्ट आउटफिट आई जिसको बोला जाता है अलकायदा। अलकायदा ने क्या किया, यूएस की एम्बेसी पे, केनिया और तंजानिया के अंदर यूएस की एम्बेसी पे अटैक किया। तो यूएस ने क्या किया, मिसाइल्स लॉन्च की अगेंस्ट अलकायदा अफगानिस्तान के अंदर एंड सूडान के अंदर। और इसको ही बोला जाता है ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच। यूएस ने बोला था कि जिस भी जगह पर वो हों, हमने प्रॉपरली किसी भी हद तक जाकर हम उनको कैच करेंगे एंड वी विल जस्ट रिवर्ट बैक। नेक्स्ट कम्स वर्ल्ड ट्रेड सेंटर अटैक, एंड दिस इज ऑल्सो नोन एज 9/11 अटैक एंड ऑपरेशन इंडियोरिंग फ्रीडम। सेप्टेम्बर 11, 2001 को डार्केस्ट डे कंसिडर किया जाता है यूएस हिस्ट्री में। वॉट इज द डार्केस्ट डे इन यूएस हिस्ट्री, सेप्टेम्बर 11, 2001। उस दिन क्या हुआ था, 19 अरेबियन हाईजैकर्स, कुछ अरेबियन हाईजैकर्स ने 4 कमर्शियल प्लेन्स को अटैक किया। कितने कमर्शियल प्लेन्स को, 4 कमर्शियल प्लेन्स को अटैक किया जैसे उन्होंने टेक ऑफ किया, और कुछ इंपॉर्टेंट यूएस बिल्डिंग्स के अंदर उनको डैश करवाया, मतलब क्रैश हुए वो कुछ इंपॉर्टेंट यूएस बिल्डिंग्स के साथ। 4 प्लेन एयरक्राफ्ट से पहला जो डैश हुआ वो था नॉर्थ स्टार ऑफ वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, सेकंड साउथ स्टार ऑफ वर्ल्ड ट्रेड सेंटर,
थर्ड पैंटेगन बिल्डिंग ऑफ एर्लिंगटन, ये बेसिकली यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट का हेडक्वार्टर भी कंसिडर किया जाता है, और फोर्थ हुआ यूएस कांग्रेस बिल्डिंग के अंदर। ध्यान रहे इसको हम लिखते हैं 9/11 अटैक। यूएस की जो मेथड है डेट लिखने का उसके अकॉर्डिंगली मंथ एंड डेट ऐसे लिखा जाता है, ईयर का कंसिडरेशन नहीं होती, इसलिए 9th दैट इज सितंबर एंड 11th दैट इज डेट, इसको इस तरह से लिखते हैं, 9/11 अटैक भी बोला जाता है। और इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हुए, लगभग 3000 जो लोग थे वो मारे गए, और यूएस उस टाइम हेगेमनी एस्टेब्लिश कर रहा था अपनी वर्ल्ड के अंदर, और यूएस हेगेमनी को बहुत बड़ा चैलेंज मिला ये पूरे वर्ल्ड के सामने कि भाई यू आर द वन टू सेव अदर कंट्री स्पेशली इराक एट दैट टाइम, एंड नाउ व्हाट हैपन टू यू, व्हाट विल यू डू। क्लिंटन रिटायर हो चुके थे उस टाइम पे, और जॉर्ज H.W. बुश के बेटे जॉर्ज W. बुश पार्क के अंदर आए उस टाइम पे, उन्होंने चीज़ को सॉल्व करने के लिए, इस इशू को सॉल्व करने के लिए कुछ हार्डेस्ट स्टेप्स लॉन्च किए, और उस हार्डेस्ट स्टेप को नाम दिया गया ऑपरेशन इंड्योरिंग फ्रीडम, या फिर ग्लोबल वॉर ऑन टेरर। नो वॉट इज दिस ऑपरेशन इंड्योरिंग फ्रीडम, ऑपरेशन इंड्योरिंग फ्रीडम का मतलब क्या है, 9/11 को सस्पेक्ट किया गया था कि ये अलकायदा और तालिबान जो रजाइम है अफगानिस्तान के उनका काम है, तो यूएस ने ऑपरेशन इंड्योरिंग फ्रीडम लॉन्च किया कि भी किसी तरह से भी मुझे अब इन पर विजय पानी है, और जो मेन एम था वो था कि प्रिवेंट ऑल फ्रॉम टेररिज्म, कि अब टेररिज्म को ख़त्म करना है, टेररिस्ट को जवाब देना है। तो यूएस फोर्सेस ने कुछ अरेस्ट किए थ्रू आउट द वर्ल्ड, आई थिंक आपको अगर याद हो तो क्लास 10th में, 9th में या 10th में आप लोग जब डेमोक्रेटिक राइट्स के बारे में बात करते हैं तो एक जगह का नाम आता है ग्वांटनामो बे, जो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने जिसमें बाद में इन्वॉल्व हुए लोगों को बचाने के लिए, लोगों के राइट्स के लिए ह्यूमन राइट्स कमीशन जब इस्टेब्लिश की गई थी इसके लिए, तो ग्वांटनामो बे उसके अंदर नाम भी आता है कि अमेरिका ने जबरदस्ती लोगों को जो अरेस्ट किया और उसके बाद ग्वांटनामो बे में रखा। ये इसी टाइम की बात थी कि 9/11 अटैक के बाद जिन लोगों पे शक था उनको अरेस्ट किया गया और ग्वांटनामो बे में रखा गया। बेसिकली ग्वांटनामो बे क्या है, यूएस नेवल बेस है क्यूबा के अंदर, और यूएन रिप्रेजेंटेटिव्स को भी इनसे मिलना अलाउड नहीं होता था, इन प्रिजनर्स से मिलना अलाउड नहीं होता था, नॉर इवन दीज द फैमिली मेम्बर्स ऑफ दीज पीपल, और तो और दे वर नॉट यू नो इनको ट्रायल के लिए भी पेश नहीं किया गया था, इफ़ दे वर कंसिडर्ड गिल्टी, ये चीज़ प्रूव नहीं कर की गई थी, अगर डाउट था तो सीधा ग्वांटनामो बे में उनको डाला गया, नो ट्रायल वॉज डन। अब क्या हुआ, नेक्स्ट ऑपरेशन आया इराक इन्वेजन ऑपरेशन इराकी फ्रीडम नाम दिया गया जिसको, 2003 में यूएस ने प्रपोज किया इराक के अगेंस्ट इन्वेजन लॉन्च करने के लिए, और इसका एम क्या था कि इराक उस टाइम पर कुछ वेपन्स डेवलप कर रहा था और वो वेपन्स मास डिस्ट्रक्शन के वेपन्स थे। यूएस और कुछ और 40 स्टेट्स ने मिलकर एक कोलिशन बनाई कि भाई अब क्या करेंगे, हम इराक के अगेंस्ट अटैक करेंगे। 19 मार्च 2003 को इट वॉज लॉन्च्ड विद यूएस हैविंग 1,00,000 ट्रूप्स, इसमें से 1,00,000 ट्रूप किसने भेजे, यूएस ने भेजे, और जो सद्दाम हुसैन, इराक का लीडर कौन, सद्दाम हुसैन, सद्दाम हुसैन की जो गवर्नमेंट थी वो इस तरह से गिर गई एकदम जैसे कि जस्ट लाइक अ पैक ऑफ कार्ड्स, और लेटर ऑन उसको भी कैप्चर कर लिया गया। 3000 यूएस पर्सनल एंड 50,000 इराकी पीपल को अपनी जान उसमें गंवानी पड़ी, बट अल्टीमेटली यूएस क्या हुआ, जीत गया। अब आता है बेटे हमारा बहुत मेन टॉपिक जिसके ऊपर चैप्टर बेस्ड है, दैट इज व्हाट वाज हेगेमनी। हेगेमनी के बारे में मैंने तुम्हें बता दिया, लीडरशिप अथॉरिटी डोमिनेंस ये सब चीज़ें। अब यूएस की हेगेमनी किस किस तरह से एस्टेब्लिश थी उसके लिए मैंने एक फ्लो चार्ट बनाया एज आई यूज टू डू इन द क्लास, तो इस फ्लो चार्ट को एज इट इज आप कॉपी करें और उसके नीचे मैंने पॉइंट्स भी लिखे हैं कि क्यों क्यों ऐसा क्यों हुआ था। सो पहले ही हेगेमनी जिसको कंसिडर किया गया दैट इज़ यूएस हेगेमनी एज हार्ड पावर, और हार्ड पावर में बात आती है, हार्ड पावर बेसिकली किससे कंसिडर की जाती है, मिलिट्री से, रिलेशंस पैटर्न्स एंड बैलेंसेज ऑफ मिलिट्री कैपेबिलिटीज़, कि यूएस की मिलिट्री सुपीरियरिटी थी, कोई और कंट्री, स्टेट का मतलब हमें पता है पॉलिटिकल साइंस में कंट्री होता है कि नो अदर स्टेट हैज पावर टू मैच इट, किसी के पास भी इतनी पावर नहीं थी इसको मैच करने के लिए। और एक बात और नोट करने वाली ये है कि लगभग 12 कंट्रीज का कंबाइंड एक्सपेंडिचर जो होगा ना मिलिट्री के ऊपर वो यूएस अकेला किया करता था, और यूएस ने अपनी हेगेमनी एस्टेब्लिश किया एज हार्ड पावर, जिसका एग्जाम्पल हमारे पास बहुत बड़ा सामने आया था यूएस इन्वेजन ऑफ इराक।
फिर आता है यूएस हेगेमनी या स्ट्रक्चरल पावर. स्ट्रक्चर क्या होता है? स्ट्रक्चर किसी चीज़ की फाउंडेशन को ले डाउन करना, किसी भी चीज़ के लिए रूल्स को ले डाउन करना, वही है कैपेबिलिटी टू ले डाउन नॉर्म्स फॉर क्रिएटिंग स्ट्रक्चर फॉर ग्लोबल इकोनॉमी. पूरे वर्ल्ड को, पूरे ग्लोब को, पूरी ग्लोबल इकोनॉमी को, दूसरी कंट्रीज को एक स्ट्रक्चर देना किसी चीज़ को फॉलो करने के लिए, जैसे कि इंटरनेट. टेक्नोलॉजिकल चेंजेस का आप नाम ले सकते हैं कि वो मिलिट्री हो गया, ये टेक्नोलॉजी हो गया. इसके अंदर यूएस की टेक्नोलॉजी है सबसे ऊपर आती है. कोई ऐसा सिंगल सेक्टर वर्ल्ड का नहीं है, पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी का, जिसके टॉप 3 लिस्ट में यूएस ना आता हो. और इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है यूएस स्ट्रक्चर हेगेमनी स्ट्रक्चरल पावर का, कि एमबीए का जो फर्स्ट, ये जो एमबीए मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन जो एक कोर्स लॉन्च किया गया, ये किसने लॉन्च किया? यूएसए ने ही लॉन्च किया था फर्स्ट टाइम 1900 के अंदर. और उसके बाद लगभग 50 साल बाद किसी और कंट्री ने ये लॉन्च कर पाई, कोई और कंट्री इस कोर्स को. सो हेगेमनी एज हार्ड पावर होगी किसके बारे में? मिलिट्री के बारे में. दूसरी होगी टेक्नोलॉजी के बारे में. और कम हेगेमनी एज सॉफ्ट पावर, तो बहुत सिंपल कल्चरल डायमेंशन इसके अंदर आती है, कि जब एक जगह के कल्चर को पूरा वर्ल्ड फॉलो करता है. जैसे कि अब हम लोग कहते हैं ना जीन्स टी शर्ट, हमारे इंडिया के कल्चर क्या है? हमारे इंडिया का कल्चर साड़ी, लहंगा चोली, सूट, ये हमारे इंडिया का कल्चर है. पर जीन डालना हमारे इंडिया का कल्चर नहीं था. अगर हम पुरानी हिस्ट्री में जाएं तो हमारे इंडिया का कल्चर टी शर्ट्स डालना नहीं था. हमारे इंडिया का कल्चर ये फॉर्मल ड्रेसेस डालना नहीं था, फॉर्मल पैंट शर्ट्स डालना नहीं था. ये सब कहाँ से आया? हमने किसको फॉलो किया है? अमेरिका को फॉलो किया है. वी हैव फॉलोड अमेरिका. जैसे ब्लू जीन बेसिकली यू नो इसका कल्चर, अमेरिका का कल्चर इज ड्रीम ऑफ एनी ऑफ द इंडिविजुअल. और ब्लू जीन का इन्वेंशन, ब्लू जीन फेमस पता है किस टाइम की गई थी? जिस टाइम पर जब अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में एक फाइट हुई, जब कोल्ड वॉर हुआ, जब यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट कर गया, तो उस टाइम पर अमेरिका ने अपना कल्चरल डायमेंशन दिखाने के लिए, अपनी सॉफ्ट पावर दिखाने के लिए ब्लू जीन को फेमस किया. और आज पूरा वर्ल्ड उस ब्लू जीन को फॉलो करता है, ब्लू जीन को डालता है. अब बच्चे बात आती है कि कॉन्स्ट्रेंट और अमेरिकन पावर. बेसिकली क्या हुआ, अमेरिका ने अपनी हेगेमनी तो एस्टेब्लिश कर दी, लेकिन अपनी खुद की ही चीज़ें कुछ इस तरह से कन्फ्यूजन वाली थी. वहाँ पे जो प्रॉब्लमैटिक सिचुएशंस जिन्होंने क्रिएट कर दी, जिन्होंने प्रॉब्लम्स क्रिएट कर दी. जैसे कि सबसे पहली बात क्या थी कि इंस्टीट्यूशनल आर्किटेक्चर. अगर अमेरिका के इंस्टीट्यूशनल आर्किटेक्चर के बारे में बात करें, कि जो अमेरिका का इंस्टीट्यूशनल सिस्टम है, जिस तरह से स्ट्रक्चर बिल्डअप किया गया है उसका, वो ये था कि एक तो सेपरेशन ऑफ पावर है कहने को अमेरिका में थ्री ब्रांचेस, लेकिन एग्जीक्यूटिव को इतनी सुप्रीम पावर गिवन है कि दैट नो वन कैन कंट्रोल. दूसरा, ओपन नेचर ऑफ अमेरिकन सोसाइटी. अमेरिका की जो सोसाइटी है उसका नेचर जो है वो इतना ज़्यादा ओपन है कि डोमेस्टिक लेवल पर हमारी इंडिया जैसी कंट्री उसको फॉलो नहीं कर सकती. डोमेस्टिक लेवल पर हमारे यहाँ पे कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस, कुछ नॉर्म्स हैं हर फैमिली को फॉलो करने वाले, लेकिन अमेरिका बेसिकली इतनी ज़्यादा ओपन है कि प्रॉपरली हम उसको फॉलो नहीं कर सकते. तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है. और जो थर्ड है वो चैप्टर वन में हमने पढ़ी थी, नाटो, नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन. इसके अंदर पीस की डेवलपमेंट की बात की किसने? यूएस ने. लीड किसने किया? यूएस ने. लेकिन इसके अकॉर्डिंगली तो फिर यूएस को कोई ना वेपन बनाना चाहिए, ना यूएस को फाइट करनी चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा. यूएस तो अटैक भी कर रहा है, यूएस मिलिट्री भी यूज़ कर रहा है, यूएस हर चीज़ कर रहा है. तो ये अपने आप में, नाटो अपने आप में बहुत बड़ा कंस्ट्रेंट रही किसकी? अमेरिकन पावर की. अब मैं बात करूँ, वी आर इंडियंस, तो ऑब्वियसली हर जगह इंडिया की बात तो करनी हमारे लिए ऑब्वियस है. तो कि अमेरिका और उसके रिलेशन इंडिया के साथ कैसे थे? अगर हमें याद हो तो फर्स्ट चैप्टर ने हमें बताया था कि यूएसए वाज अगेंस्ट इंडिया, जब इंडिया और यूएसएसआर की 20 इयर्स की फ्रेंडशिप की ट्रीटी के बारे में अमेरिका को पता चला. तो कहीं ना कहीं देयर वाज राइवलरी बिटवीन दीज टू. लेकिन इंडिया, वही बात है, इंडिया फाउंड इटसेल्फ ऑन द ऑपोजिट साइड ऑफ यूएसए एंड ऑल्सो हैड क्लोज रिलेशनशिप विद सोवियत यूनियन. सोवियत यूनियन के साथ रिलेशनशिप अच्छा था. कोल्ड वॉर के टाइम पे हमने ये चीज़ देखी है, यूएसए के खिलाफ, जो खिलाफ नहीं कह सकते, लेकिन यूएसए से बिल्कुल ऑपोजिट जाकर इंडिया ने फ्रेंडशिप ट्रीटी की थी इसके साथ, यूएसएसआर के साथ, जिसके लिए यूएसए की बहुत सपोर्ट मिली थी. यूएसए को और इंडिया की बहुत निंदा की गई थी उस टाइम पर.
लेकिन अब ये चीज़ क्या हुआ, जब सोवियत यूनियन कलाप्स हो गया तो इंडिया ऑल्सो गॉट कन्फ्यूज कि भाई जिसके साथ मैंने फ्रेंडशिप ट्रीटी की सोवियत यूनियन वो तो ख़त्म हो गया, जिसके साथ मैंने उसके लिए दुश्मनी पाल ली वो एक यूनिपोलर वर्ल्ड की तरह, न्यू वर्ल्ड इकोनॉमिक ऑर्डर की तरह सामने आ गया। तो इंडिया ने क्या किया, अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज कर लिया, अपनी इकोनॉमी को ट्रेड बैरियर्स हटा दिए। 10th चैप्टर के अंदर, क्लास 10th के 4th चैप्टर के अंदर इको के ग्लोबलाइजेशन हम पढ़ते हैं ना कि भाई ट्रेड बैरियर्स को रिमूव किया, लिबरलाइज कर दी इकोनॉमी। तो ये वही चीज़ है कि लिबरलाइज किया इकोनॉमी को और क्या किया, उसको वर्ल्ड इकोनॉमी से इंटीग्रेट करने की बात कही। तो यूएसए को बहुत अच्छा लगा, इंडियन मार्केट की तरफ यूएसए बहुत अट्रैक्ट हुआ। अगर अब हम बात करें प्रेजेंट की बात करें, मतलब जब वो अट्रैक्ट हुआ तो दोनों के बीच में ट्रेड होना शुरू हो गया, लोगों का आना जाना शुरू हो गया। और प्रेजेंट सिचुएशन की बात करें तो 65% जो इंडियन एक्सपोर्ट्स हैं सॉफ्टवेयर सेक्टर के वो कहाँ पे है, यूएसए से। उसके बाद 35% जो अमेरिकन टेक्निकल स्टाफ है वो इंडिया से बिलोंग करता है और 300,000 इंडियन वर्कर्स सिलिकन वैली में एम्प्लॉयड हैं। और उसके बाद इंडिया और यूएसए के रिलेशंस कुछ और अच्छे हो गए जब बराक ओबामा और मनमोहन सिंह वो प्रेसिडेंट और मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के। 26/11 का जो ताज होटल पे हमारे इंडिया में अटैक हुआ तो उस टाइम पे ओबामा ने इसको क्या कहा कि ये एक्ट ऑफ टेरर है एंड वी आर विद इंडिया टू फाइट अगेंस्ट इट। तो इस टाइम पर ये दोनों कंट्रीज और ज़्यादा करीब आई और 2010 से तो कंटिन्यूटी में इनके बहुत फ्रेंडली रिलेशंस मेंटेन हो रखे हैं। अब क्या हुआ, जैसे हम लोग कहते हैं कि जितनी मुँह उतनी बातें, वही सेम चीज़ होनी शुरू होगी इंडो यूएस रिलेशंस के बारे में। कईयों ने कहा कि भाई कुछ ऑप्शंस हैं इंडिया के लिए अवेलेबल, इनको डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स भी बोला गया, हमने कुछ एनालिस्ट्स का नाम दिया गया, कुछ एडवोकेट्स का नाम दिया गया और इनको अपने अपने लेवल पे स्कूल्स का टर्म भी दिया गया। तो मिलिट्री एनालिस्ट जो मिलिट्री को फोकस करके, की फोकस इनका मिलिट्री है, वो यूएस, वो मानते हैं कि यूएस के बिल्कुल ऑपोजिट उन्होंने स्टेटमेंट दी कि इंडिया को यूएसए से बच के रहना चाहिए, कि यूएसए की जो मिलिट्री है वो इंडिया के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो इंडिया को क्या करना चाहिए, अपनी अलूफनेस मेंटेन करके रखनी चाहिए, किससे, यूएसए से। हिस्टोरी, सो व्हाट दिस हिस्टोरिकल एनालिस्ट बिलीव दैट दे बिलीव दैट इंडिया शुड अडॉप्ट सच अ स्ट्रैटेजी जिससे इंडिया को यूएस की हेगेमनी से, यूएस के साथ फ्रेंडशिप रखने से, यूएस की हेगेमनी से क्या हो, फ़ायदा हो। और जो थर्ड वर्ल्ड एडवोकेट्स ऑफ थर्ड वर्ल्ड, कई लोगों का तो मानना ही कुछ और था, वो कहते थे कि इंडिया को क्या करना चाहिए, कुछ दूसरी कंट्रीज़ के साथ मिल के, डेवलपिंग कंट्रीज़ के साथ मिल के एक ग्रुप बनाना चाहिए, एक कोलिशन बनानी चाहिए जिससे क्या होगा, वो यूएस हेगेमनी से फाइट कर सके और अपना क्या बना सके, थर्ड वर्ल्ड बना सके। सो द लास्ट टॉपिक जो इस चैप्टर का है कि वो क्या है, यूएस हेगेमनी कैन इट बी ओवरकम, कि क्या ये यूएस हेगेमनी कभी ओवरकम की जा सकती है। कईयों का मानना है कि यूएस हेगेमनी को कभी ओवरकम करना पॉसिबल ही नहीं होगा, कईयों को मानना है कि कोई एक सिंगल पावर ऐसी नहीं है जो यूएस की मिलिट्री इक्वेशंस को मैच कर सकती है, और कईयों को मानना है कि यूएस को ओवरकम करने के लिए, यूएस की हेगेमनी को ओवरकम करने के लिए इकोनॉमिक ग्रोथ रेट बहुत अच्छा चाहिए। इकोनॉमिक ग्रोथ रेट का मतलब है कि टेक्नोलॉजी वगैरह बहुत ज़्यादा अच्छी चाहिए। और जो थर्ड सिस्टम जिसके बारे में बात मैंने की, हाई इकोनॉमिक ग्रोथ रेट, उसको कहते हैं बैंड वैगन स्ट्रेटजी। तो कईयों का मानना है कि येस इट कैन बी ओवरकम बाय बैंड वैगन स्ट्रेटजी। बैंड वैगन स्ट्रेटजी क्या है, देखो डिफाइन लिखी हुई है, स्ट्रेटजी यूज बाय स्मॉल स्टेट्स टू एक्सट्रैक्ट बेनिफिट्स बाय ऑपरेटिंग विद इन द हेगेमनिक स्ट्रेटजी रादर देन अगेंस्ट इट। कि किसी उसके अगेंस्ट जाना, उसके अगेंस्ट जाने की जगह पर क्या करना, उसी से, उसी की हेगेमनिक स्ट्रेटजी से फ़ायदा उठाना। जैसे कि हिस्टोरिकल एनालिस्ट जो प्रो यूएस ग्रुप के एनालिस्ट थे, उन्होंने कहा था ना इंडिया के बारे में कि इस इंडिया को इस तरह की स्ट्रेटजी अडॉप्ट करनी चाहिए कि इंडिया को यूएस के हेगेमनी से फ़ायदा मिले। ये बैंड वैगन स्ट्रेटजी भी सेम चीज़ है। और कईयों का मानना है कि हाइड पॉलिसी करना इज़ बेटर, कि इंडिया जैसी कंट्रीज़ को क्या करना चाहिए, सेफ रहना चाहिए, किससे, हेगेमनी, जिस कंट्री की भी हेगेमनी होती है उससे डिस्टेंस मेंटेन करके रखना चाहिए और उससे खुद को बचा के रखना चाहिए। तो मतलब ओनली देयर इज़ वन वोट फॉर दिस कि हाँ ओवरकम की जा सकती है, एंड द स्ट्रेटजी फॉर दैट इज़ बैंड वैगन स्ट्रेटजी, कि जिस तरह से वो चल रहे हैं उस तरह से चलते रहो और उसकी हेगेमनिक स्ट्रेटजी से फ़ायदा उठा लो। और एक चीज़ जिस चैप्टर, जो इस नोट पर ये चैप्टर ख़त्म होता है, कि चाइना, रशिया और यूरोपियन यूनियन जैसी जो ग्रुप्स हैं, जो कंट्रीज़ हैं, जो स्टेट्स हैं, उनके पास ये पावर है कि वो यूएस की हेगेमनी को ओवरकम कर सकते हैं।
सो द लास्ट बट नॉट द लीस्ट दैट ये जो वर्ल्ड जिसके अंदर हम रहते हैं, दिस वर्ल्ड इज अ ग्लोबल विलेज. और ये ग्लोबल विलेज का जो हेडमैन है वो कौन है? USA. अभी के लिए समझना इतना जरूरी है कि दिस वर्ल्ड इज अ ग्लोबल विलेज, वी लिव इन अ ग्लोबल विलेज एंड USA इज अ हेडमैन ऑफ दिस ग्लोबल विलेज. थैंक यू. Be safe, stay at home, and keep waiting for the next video.